नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। कोरोना कोविड-19 को पराजित करने के लिए लगातार प्रयास चल रहे हैं। जीतना है हमें और पराजित करना है कोरोना कोविड-19 को, और इसके लिए लगातार प्रयास चल रहे हैं। कोरोना कोविड-19 को पराजित करने के लिए अब निजी चिकित्सकों ने भी एक संकल्प लिया, और संकल्प के साथ वह मैदान में हैं कि हम जीतेंगे, भारत जीतेगा और हारेगा कोरोना कोविड-19। स्वास्थ्य विभाग का अमला हो या कोरोना योद्धा, सभी मैदान में जुटे हुए हैं, लगातार अथक परिश्रम कर रहे हैं और परिणाम भी सकारात्मक निकल रहे हैं। लेकिन भविष्य को लेकर चिंता भी, और साथ में एक योजना भी, और उसके साथ कार्य भी। जब ये तीनों साथ मिलकर कार्य कर रहे हैं तो निश्चित रूप से जीत सुनिश्चित हो जाती है। बात करेंगे मध्य प्रदेश के दमोह की, तो दमोह के कलेक्टर तरुण कुमार राठी के निर्देश पर स्थानीय नर्सिंग ट्रेनिंग सेंटर में एक बैठक का आयोजन किया गया। जिले के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर तुलसा ठाकुर के मार्गदर्शन में बैठक हुई, और बैठक में निजी चिकित्सकों ने सहभागिता की। उन्होंने संकल्प लिया और संकल्प लेकर यह कहा कि हम आगामी 10 दिनों तक सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार का इलाज नहीं करेंगे, क्योंकि जीतना है हमें। कोरोना कोविड-19 को पराजित करने की योजना जो बनाई गई है, उसमें यह एक मुहिम है, एक अभियान है, ताकि सारे के सारे जो मरीज हैं, ऐसे जिनको सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम जैसे लक्षण हैं, वह सारे के सारे फीवर क्लिनिक में जाएं, उनकी जांच हो, हम मुक्ति पा सकें कोरोना कोविड-19 से, इस जिले को मुक्ति दिला सकें, प्रदेश को, देश को, और अपनी महती भूमिका का निर्वहन कर सकें। और इसका संकल्प लिया यहां पर निजी चिकित्सकों ने। कोरोना नामक महामारी को हटाने के लिए आने वाले 10 दिनों तक किसी भी बुखार, सर्दी, खांसी मरीज को इलाज नहीं प्रदान करेंगे एवं उन्हें जिला अस्पताल में बनी फीवर क्लिनिक में रिफर करेंगे। धन्यवाद। दमोह के सारे चिकित्सकों ने संकल्प लेकर मैदान में आने का प्रण किया और कहा कि किसी भी हालत में हम अब कोरोना को जीतने नहीं देंगे, हम इसको पराजित करेंगे। और कलेक्टर तरुण कुमार राठी का जो निर्देश है, उसका पालन होगा। लगातार प्रयास चलेंगे, मैदान में आएंगे, रैलियां करेंगे, जागरूक शिविर करेंगे, लोगों को जागरूक करेंगे, और क्लिनिक में, अपनी निजी क्लिनिक में, नर्सिंग होम में किसी भी ऐसे मरीज को प्रवेश नहीं होने देंगे जिनको सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार है। उनकी सहायता की जाएगी, उनको सहायता करके फीवर क्लिनिक तक भेजने का संकल्प लेकर वह आगे बढ़ेंगे। लगातार प्रयास चलेगा। आइए अब हम चर्चा करते हैं इस संबंध में डॉक्टर तुलसा ठाकुर से, जो कि मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी हैं। क्या कहना है उनका, आइए सुनवाते हैं। ये एक बैठक का आयोजन किया गया था, आयोजन का प्रयोजन माननीय कलेक्टर महोदय के निर्देशानुसार ये आज सभी रिटायर्ड चिकित्सकों को बुलाया गया था, और उनके निर्देशानुसार कहा गया कि 10 दिनों तक, ये आने वाले 10 दिनों तक सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार के मरीज ना देखें और स्वयं ना देखकर इनको रेफर करें जिला अस्पताल या फिर फीवर क्लिनिक रेफर अस्पताल, ताकि उनका समय से हम लोग उनको आइडेंटिफाई कर पाएँ कि ये कोविड के पेशेंट को नहीं। आइडेंटिफाई हो जाएंगे तो उनका समय से ट्रीटमेंट हो जाएगा एसिम्प्टोमेटिक या माइल्ड कंडीशन में, और हमारी डेथ रेट भी इससे कम होगी, और साथ साथ जो है हमारे जो पॉजिटिविटी रेट बढ़ रही है, वो पॉजिटिविटी रेट भी कम हो जाएगी, क्योंकि ये यदि आइडेंटिफाई इस तरह से हो जाएंगे तो ये दूसरों को नहीं फैला सकेंगे। अब यदि ये आइडेंटिफाई नहीं होते हैं तो ये तो समाज में घूमते रहेंगे, यहाँ वहाँ इलाज लेके चले जाएंगे घर, और घर में पता नहीं कितने लोगों से मिलेंगे, कहाँ कहाँ जाएंगे, तो ये हमारी पॉजिटिविटी रेट तो बढ़ती जाएगी।
इसी को रोकने के लिए जो है कलेक्टर महोदय के द्वारा ये बैठक ऑर्गेनाइज करने के निर्देशन दिए गए। तो ये थी दमोह जिले के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर तुलसा ठाकुर, जिन्होंने आयोजन के प्रयोजन के संबंध में विस्तृत जानकारी दी। मित्रों, आप सबसे निवेदन है, घबराइए नहीं, हमको जीतना है। कोरोना कोविड-19 को हमें पराजित करना है। चिकित्सक आपका मित्र है, आपके परिवार का एक अंग है, वह आपका भला चाहता है। अगर वह कोई सलाह दे रहा है तो उसकी सलाह को मानिए। और सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार अगर कोई भी पाया जाता है तो चिकित्सक की सलाह जरूर लीजिए, उसकी सलाह को मानिए और जाकर फीवर क्लिनिक में अपनी जांच अवश्य कराएं, ताकि हम इस दमोह को कोरोना कोविड-19 से मुक्ति दिला सकें। हम कोरोना कोविड-19 से मुक्ति दिला सके प्रदेश को। देखते रहिए एलएनवी टीवी, जुड़े रहिए हमसे। मिलते हैं फिर एक नए समाचार के साथ। नमस्कार।